विशाल सर्विस सेंटर। मेरा मोबाइल नंबर दोनों इसमें है, एड्रेस प्रूफ में। ये देखो 3 किलोमीटर की बाइक सर्विस हम देते हैं फ्री। बाइक सर्विस की 3 किलोमीटर का इसलिए देते हैं कि भैया हाँ भाई 3 किलोमीटर हम जा सकते हैं, गाड़ी ड्रॉप कर सकते, पिकअप और ड्रॉप फ्री चार्जेस है। तो 3-4 किलोमीटर 5 किलोमीटर भी हो जाता है कभी कभी, तो कोई बात नहीं। ज़्यादा दूर हम जा नहीं सकते गाइस, क्योंकि आपको ही पता है मार्च का। अब ये देख सकते हैं। तो बाकी हम वो उधर हो ही रही है, वो हमारे टैंकर वाले भैया उधर पता सिखाने गए, उधर टैंकर चल रहा है। तो 3 टैंकर डला हुआ होते हैं गाइस। महीने में हो गए मेरे 7 टैंक, मतलब 12 टैंकर कंप्लीट होते हैं मेरे महीने के अंदर। तो ये इसने फिट कर दी। ये देखो गाइस, ये फिट हो चुकी है ऑलरेडी। इसमें 100 ml ऑयल टॉकअप करते हैं। मैं इसमें 100 ml डाल 150 ml क्या नाम से वायर निकाल नीचे से। तो ऑल टॉकअप करके नहीं करते, ऑल टॉकअप करके नहीं करते। ऑल टॉकअप उधर कर दिया, कर देना उधर डाल दो, डाल दो। देखो ये कॉल प्लेट का तार कहाँ आएगा इसके अंदर, ये मैं दिखाता हूँ। ये आ गया। उसे हटा, हाथ हटा। ये फिट हो गया कपलर, ठीक है। इसमें ऑल टॉकअप करो। तो देखो गाइस, वो हो गया मेरा कंप्लीट, ये देख सकते हैं। क्या बात है, देखो छोटे बच्चे को गाड़ियाँ नहीं मिलती, तो देखो सब्जी वाले का बच्चा है। देखो बच्चापन याद आ गया। जवानी जाने मन हसी दिल रुबा। ये देखो हाय, चलो बाकी पानी पी लेता हूँ, प्यास लग रही है। तो गाइस इसमें थोड़ा और टॉकअप कर दिया मैंने, तो देख सकते हैं। बाकी लेवल पूरा आ गया। और उधर डाल दिया, ठीक है। दोनों तरफ, तो दोनों तरफ और डाल गया। उधर गाइस इसलिए ऑयल डाला है क्योंकि नई कॉल प्लेट है अपने, जो ख़राब ना हो इस वजह से, ठीक है भाई। तो मल्टीमीटर लाओ। तो फिर से दोबारा वही रूटीन चेकअप, फिर दोबारा बताया था मैंने कि भैया वैसे ही चेक करना है। तो मल्टीमीटर को सेट करा मैंने, ये लगा दिया, वोल्टेज लगाना है। चाबी बंद करके पहले, तो इतना वोल्टेज आ रहा है। चाबी ऑन कर, 3.5 एम्पियर लेगा डाउन, ठीक है। अब स्टार्ट कर।